इंजन नॉकिंग क्या होती है, किस वजह से इंजन नॉकिंग होती है, कैसे वो ठीक हो सकती है, ईसीएम को कैसे पता चलता है जो कंप्यूटर होता है कि गाड़ी में नॉकिंग है। नॉकिंग क्यों होती है? बेकार स्पार्क प्लग हो, ख़राब हो, इम्प्रॉपर बर्निंग ऑफ फ्यूल, यानी कि फ्यूल सही से ना जल पा रहा हो, एयर फ्यूल का जो मिक्सर होता है वो, और लो क्वालिटी फ्यूल। ये तीन चार रीज़न होते हैं इसके नॉकिंग के। ये डिटेक्ट करता है ये जो सेंसर आप देख रहे हैं। ये पीजो इलेक्ट्रिक एक मटेरियल होता है, जितना ज़्यादा नॉकिंग होगी, एक मेटल साउंड होती है, अलग से पता चलती है। आप एक्सलेट दोगे तो तेज़ बढ़ेगी वो आवाज़, वो नॉकिंग को डिटेक्ट करेगा। उस वाइब्रेशन को जो पीजो इलेक्ट्रिक मटेरियल है वो कन्वर्ट करेगा इलेक्ट्रिकल वोल्टेज में, सिग्नल में, और वो जाएगा आपके ईसीएम में। ईसीएम को पता लग जाएगा नॉकिंग हो रही है, वो एयर फ्यूल के मिक्सर को सही करेगा, स्पार्क प्लग की स्पार्किंग जो होती है उसको सेट करेगा और नॉकिंग कम करेगा।